Learn to treat the cough, whooping cough from the Allen's keynote. First medicine is acetic acid. Acetic acid का कैसे कवर? True cough, hissing respiration, cough with inhalation. Cough with inhalation. Inhale करते से ही कफ होना, ठीक है. स्पॉन्जिया ये ऑल्सो विथ यू. और जने लास्ट स्टेज ऑफ कफ के लिए भी एसिडिक एसिड है. एसिड ग्रुप मीन्स वीकनेस है, ये याद रखना. कफ के साथ वीकनेस है, देन यू गो टू एकोनाइट का कफ कैसा होगा? कफ ग्रुप ड्राई होर्स सफोकेटिंग कफ, ठीक है. लाउड रफ एंड क्रैकिंग, हार्ड रिंगिंग एंड व्हिस्लिंग. ऑन एक्सपीरिएशन, श्वास छोड़ते समय, ठीक है, दैट इज कॉस्टिकम अल्सर. ऑन इनहेलेशन स्पॉन्जिया, श्वास लेते समय खांसी हो रहा है, दैट इज स्पॉन्जिया. सांस छोड़ते समय हो रहा है, दैट इज एकोनाइट एंड कॉस्टिकम. थोड़ा सा ध्यान से सुनो है. फ्रॉम ड्राई कोल्ड विंड ऑफ ड्राफ्ट एयर, ठंडी हवा की बहाव के झोंकों से टच में आने के बाद में करेक्ट हुआ एकोनाइट. एसिडिक एसिड क्लियर हुआ. देन थर्ड इज एल्यूमिना. एल्यूमिना का खांसी कैसे होगा? ऑल इरिटेटिंग थिंग्स, जितना इरिटेट करेगा, सॉल्ट, वाइन, विनेगर, पीपर, इमीडिएटली प्रोड्यूस कफ. थोड़ा सा अगर पीपर ले लिया, मिर्चा ले लिया, चाहे कोई वाइन ले लिया, सॉल्ट ले लिया, विनेगर ले लिया, कुछ भी इरिटेट किया हुआ अगर लेने से, मेरे को ये खाने से ये हो जाता है, दैट गिव दैट थिंग दैट एल्यूमिना. इरिटेटिंग कफ, इरिटेटिंग मेटल्स आल्सो. थर्ड इज एम्ब्रैक्रेशिया. Violent cough in spasmodic paroxysms with erection and hoarseness. Worse talking or reading aloud. जोर से चिल्ला के पढ़ने से, बात करने से अगर खांसी हो रहा है, then you think embragresia. Second is drosera and phosphorus. Evening without morning with expectation. सवेरे कफ नहीं होके शाम को अगर एक्सपेक्टेशन होता है, that is Hyosmus and embragresia. Whooping cough but without crowing inspiration. Ammoncalm. Cough dry from tickling in the throat as from dust every morning from 3 to 4 a.m. सवेरे 3 से 4 बजे के अंदर टिकलिंग में कुरकुराहट टाइप का खांसी होना. काली कार्पी से भी तुलना कर सकते हैं. Antimcrude. Whooping cough worse by being overheated in the sun or in a warm room from cold washing. देखो, from cold washing antimcrude क्या है? नहा के आया, पानी में भीग के आया, स्विमिंग करके आया, उसके बाद अगर खांसी होता है तो एंटीक्रूड. कोल्ड वॉशिंग अगर बोल दिया गया तो आप उसको 10 वर्ड में उसको डिवाइड कर लो. दिस इज द फॉर्मूला. आप उसको सब जगह अप्लाई कर सकते हो. दैट इज एंटीक्रूड का खांसी. नहा के आया, स्विमिंग करके आया, कहीं से भी आया, दैट इज एंटीक्रूड. एंटीमटार्ट. When the patient cough, there appears to be large collection of mucus in the bronchus. लार्ज कलेक्शन ऑफ द कफ, बहुत मात्रा में अगर निकल रहा है और खांसी के साथ में, दैट इज एंटीमटार्ट है. इट अपियर्स मच विल बी एक्सपेक्टेड बट नथिंग कम्स आउट. बार बार खांसने का फेंकने का कोशिश करेगा लेकिन उससे निकलेगा नहीं. नथिंग कम्स आउट. एपोसाइनम. कफ शॉर्ट एंड ड्राई और डीप, लूज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. प्रेगनेंसी के दौरान में अगर खांसी हो रहा है
then you think of apocynon, and second medicine is with you, that is onion. Urgent metallicum. Laughing excite cough, बहुत ज़्यादा हंसने के बाद में खांसी होना. Drosera phosphorescens sternum and produces profuse mucus in the larynx. Throat and larynx feel raw or sore on swelling on coughing. गला एकदम सूखापन लगना, सेंसिटिव सोर लगना, स्वेलिंग और कॉफिंग के दौरान. Urgent metallicum. When reading loud has to ham and hop. Cough with large expectation of the glycerin biscuit first. Mucus looking like a boiled starch. जब हम चिल्लाएंगे, चिल्ला के पढ़ेंगे या चिल्लाने के बाद में खांसी हुआ है, then you think स्टार्च की तरह कफ निकलना. Barrett's curve. Chronic cough in asthmatic children. Chronic cough in asthmatic children. Enlarged tonsil और enlarged vulva वर्स फ्रॉम स्लाइट कोल्ड. थोड़ा सा ठंडा लगने के बाद में टॉन्सिल का बढ़ जाना, एलंगेटेड ओबला हो जाना. आफ्टर बैरेटा कफ सोरिनम विल ऑफन इरेडिकेट द टेंडेंसी ऑफ क्विंसी. बैरेटा कफ देने के बाद अगर पेशेंट नहीं ठीक हो रहा बार बार, तो उसको सोरिनम दे करके क्योर किया जाता है. क्विंसी टॉन्सिल, क्विंसी में बड़े बड़े टॉन्सिल हो जाना. पहले बैरेटा कफ से ट्राई करो, उससे नहीं हो रहा है, देन शिफ्ट टू सोरिनम. Benzoic acid. Cough with expectoration of green mucus. देखो ग्रीन म्यूकस दूसरे किसी में नहीं है. जहाँ बेंजोइक एसिड है, ग्रीन म्यूकस अगर निकल रहा है, देन यू गो फॉर बेंजोइक एसिड. एंड सेकेंड मेडिसिन विथ यू, नेट्रम सल्ट से आप तुलना कर सकते हो. एक्सट्रीम वेरीनेस एंड लैसिट्यूड. बहुत चिंता से और ढीला ढाला एकदम, laziness. Bromium, membranous and diphtheric group. Much rattling of mucus during cough. खांसते समय rattling आवाज आना, but no choking. As in hypersulfur also. Sound loses but no expectoration. Sound आ रहा है लेकिन कुछ नहीं निकल रहा है. That antiphthalic is also there. Croupy symptom with hoarseness during the whooping cough. Whooping cough के दम खां खां आवाज जैसे बैठा हुआ आवाज रहेगा, hoarseness रहेगा. Gasping for breath, श्वास का आवाज आना, gasping आना थोड़ा थोड़ा देरी में. ब्रायनिया कफ कैसा होगा? कफ ड्राई, spasmodic with gagging and vomiting. With stitches inside the chest, सुई जैसा, चुभने जैसा चेस्ट में दर्द. With headache as if head weight will pieces. हेड अपने को टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे इस तरह का. Worse after eating, drinking, entering a warm room, a deep inspiration. डीप इंस्पिरेशन लेने से या गर्म कमरे में जाने से या ड्रिंकिंग करने से और खाना खाने के बाद में ये खांसी बढ़ जाना. कैप्सिकम, nervous spasmodic cough in sudden paroxysms as if head would fly to pieces. जोर से सडन झटका देकर के खांसी होना, मालूम पड़ेगा हेड टुकड़े टुकड़े हो गए हैं या हवा में उड़ रहे हैं हेड टुकड़े होके. With every explosive cough and at no other time, there escaped a volume of pungent and fetid air. पंजे में सड़ा हुआ गंध के साथ में उसको हवा निकलना. जितना बार कफ होगा गंध से भरा हुआ होना. कैप्सिकम, पेन इन डिस्टेंट पार्ट ऑन द कफिंग. डिस्टेंट पार्ट मीन्स ब्लैडर, नीज, लेग्स, ईयर्स में जितना बार खांसी होगा वो वहां पर पेन होगा. वेरी पिकुलर सिम्टम है. खांसने से पेट दर्द, खांसने से हाथ दर्द, खांसने से पैर दर्द अगर हो रहे हैं, देन यू थिंक द कैप्सिकम. कैप्सिकम पास पहुंचने का एक बेस्ट तरीका है.
कॉस्टिकम, ये भी हमारा बहुत होम्योपैथिक के बेस्ट मेडिसिन है कफ के लिए। कफ विथ रॉनेस एंड सॉरनेस इन द चेस्ट विथ इनएबिलिटी टू एक्सपेक्ट्रेट स्पूटा मस्ट बी सॉल्व्ड। कफ वो फेंक नहीं पाता, अंदर घोटते चला जाएगा। कॉस्टिकम का खांसी देखना, फेंकेगा नहीं, अंदर ही लेते जाएगा। रिलीव्ड बाय स्वेलिंग, उसको स्वेलिंग करने से रिलीफ मिलता है, इसलिए वो कफ को फेंकेगा नहीं, अंदर ले जाएगा। ऑन एक्सपिरेशन अगर उसको रिलीफ मिलता है, थूकने से जब उसको रिलीफ मिलता है, दैट इज दी एकोनाइट है। विथ पेन इन हिप्स रिमेनिंग आफ्टर यूट्रिस विथ एक्सपेक्टेशन चीपली एट नाइट, रात को जनरली ज्यादा खांसी होता है। चेलिडोनियम, spasmodic cough, small lumps of the mucus fly from mouth and when coughing। चेलिडोनियम का खांसी बहुत मजेदार खांसी है। जब खांसेगा तो उसका कफ फ्लाई करे, उड़ के भागेगा। किसी किसी का होता है ना, खांसता है फट से निकलता है, दैट इज चेलिडोनियम कफ, ध्यान रखना। सीना, कफ ड्राई विथ स्नीजिंग, कफ ड्राई कफ रहेगा विथ छींक आना, स्नीजिंग होना। स्पाज्मेटिक गैगिंग इन मॉर्निंग, पीरियोडिक रिटर्निंग स्प्रिंग एंड फॉल, चाइल्ड इज अफ्रेड टू स्पीक और मूव फॉर फियर ऑफ ब्रिंगिंग फॉर ए पैक्सम ऑफ कॉफिंग। कोनियम मैक, कफ इन स्पाज्मेटिक पैक्सम्स caused by a spot in larynx, in throat is semicipigular। स्वर यंत्र में अगर थोड़ा सा स्पॉटिंग टाइप का लगेगा, उसको स्पाज्मेटिक कफ रहेगा विथ इचिंग चेस्ट एंड थ्रॉट, वर्स एट नाइट व्हेन लेइंग डाउन एंड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के समय में, और लेटा हुआ है तब उसको खांसी ज्यादा आएगा। कॉस्टिकम एंड कालीब्रॉम भी से तुलना किया जा सकता है। क्रोटन टेक, कफ एज सुन एज द हेड टच टू द पिलो। देखो ध्यान रखना, पिलो में जैसे उसका हेड टच करता है खांसी होगा। स्पाज्मेटिक पैक्सम ऑफ द कफ सेट्स इज अनसफोकेटेड, मस्ट वॉक अबाउट द रूम और स्लीप इन द चेयर। हमेशा चलना को चाहेगा और चेयर में ही सोने का जैसे हो जाएगा। क्यूप्रम मेटालिकम, cup has a gurgling sounds as if water was being poured from a bottle। इस खांसी इसका कैसे मालूम पड़ेगा? बोतल से पानी निकल से खल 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 करेगा ना, तो खांसी इसका ऐसा रहेगा कि जैसे बोतल से पानी निकाला जा रहा है। whooping cough, long lasting suffocating spasmodic cough, unable to speak, breathlessness, blue face, rigid stiff, 3 attacks successively, vomiting of solid food after gagging, regaining consciousness, catalepsy, spasm with speech spasm। जितना बार खांसी का कफ आएगा, एक अटैक टाइप का, उसको स्पाजम टाइप का आएगा, अटैक आएगा, मैंने खांसी का अटैक आना। लेकिन कोप्रमेट का जो पेशेंट है, खांसी है, कफ इज बेटर बाय ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर, कफ इज बेटर बाय ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर। ड्रोसेरा का कफ कैसा है देखो, whooping cough with violent spasms which follows each other rapidly, is secretly able to breathe, wakes at 6 to 7 a.m. and does not cease coughing until the large quantity of dense mucus is raised। जब तक खांसते रहे, जब तक बहुत ज़्यादा बलगम जब तक इकट्ठा न कर ले, उसको रिलीफ नहीं मिलता है। प्रोफ्यूज एपिस्टैक्सिस ड्यूरिंग एवरी प्रेक्शन इज whooping cough इज इंडिगो, एक मेडिसिन है, जितना बार खांसी होगा उसके बाद नाक से ब्लड निकलेगा। कोरम रूब्रम, मिनट गन ड्यूरिंग द डे, whooping एट नाइट। ड्रोसेरा, डीप साउंडिंग hoarse barking cough, बर्बस्कम भी है। worse after midnight, during in or after measles, spasmodic with gagging, retching and vomiting। constant titillating cough in the children begins as soon as head touches pillow at night।
देख लो, बच्चा अगर है उसका पिलो से लग रहा है, खांसी स्टार्ट हो जाती है, पेराडोना एस्मस एंड रूमक्स विथ यू। Nocturnal cough of the young person's pathis, bloody or purulent sputa. Cough worse by warmth, drinking and singing, laughing, weeping, lying down after midnight. During cough, vomiting of water, mucus and often bleeding from the nose and mouth. Sensation of a fever in the larynx, exciting cough. जिस समय खांसी होगा हो सकता है उससे नाक से ब्लड वगैरह निकले। Constriction and crawling in larynx, hoarseness and yellow or green sputum, laryngeal pathesis, following whooping cough, bronchial cataract flowing, coccus फेफड़ों में दमा की यक्षमा के टीबी की शिकायत होना, पैथेसिस। Epithelium puff, cough chronic loose with hectic chest sore, must support with hand. एप्टिया पर हमेशा जब खांसी होगा चेस्ट में हाथ दिए रहे। वर्स एट नाइट, फ्लोइंग मीजल्स सप्रेस्ड बाय इंटरमिटेंट, मीजल्स वगैरह सप्रेस्ड होने के बाद में खांसी होना। यूप्रेशिया, प्रोफ्यूज फ्लुएंट कोरेजा इन द वार्निंग with violent cough and abundant expectoration, worse from exposure to warm and south wind. Worse from exposure to warm and south wind. Effusion एक सबसे बड़ा लक्षण है। Profuse expectoration of mucus by voluntary hawking, worse on rising in morning. सवेरे जो ज़्यादा होगा, जितना बार खांसेगा उस समय म्यूकस निकलेगा। Profuse expectoration बहुत ज़्यादा होगा। Pertussis, whooping cough, excessive lacrimation during cough. जितना बार खांसेगा उसे आंख से वो जो पानी निकलेगा, lacrimation. Hypersulf, cough when any part of the body is uncovered, croupy, choking, strangling from exposure to dry west wind, the land of wind. देखो, exposure to dry, अगर west wind dry air आ रहा है, उसको expose कर रहा है, that is hypersulf. लेकिन जमीनी तौर पर अगर हवा बह रही है, दैट इज द एकोनेट, इसको लैंड विंड बोलते हैं। हैस्मस, कफ ड्राई नॉक्ट्रल स्पाज्मेटिक, वर्स व्हेन लाइंग डाउन, रिलीव्ड बाय सिटिंग अप, ड्रोसेरा, वर्स एट नाइट आफ्टर ईटिंग, ड्रिंकिंग, टॉकिंग, सिंगिंग, दैट इज ड्रोसेरा एंड फॉस्फोरस, इट बेटर व्हेन लाइंग डाउन, दैट इज मैग्नीशियम म्यूट। Iodium, croup, membranous, hoarse, dry cough, worse in warm and wet weather, with sneezing, sawing and respiration, that is spongia. आप लोग एलन में फिर से उसको पढ़ते रहना, खांसी को, जो थोड़ा सा याद रहेगा, है। Iodium, child grasp the larynx, child गला पकड़ लेगा, है। Iodium से पर face pale and cold, especially in the fleshy children. Epicath, cough, dry, spasmodic and constricted, asthmatic. Whooping cough, child loses breath, turns pale, stiff and blue. Strangling with gagging and vomiting of mucus. Bleeding from nose or mouth during cough. Indigo is also there. Cough with rattling of mucus in the bronchi when inspiring. Threatened and suffocation from the mucus. Cough, violent rattling with gagging with viscid cough in the throat, worse when undressing. कपड़ा खोलने के बाद में अगर खांसी हो रहा है, that is Calibacron, and other is hypersulfur. Croup, hoarse, metallic with expectoration of the cough, mucus or fibroelastic in morning, awaking with dyspnea, better by Lendl. दम घुटना, लेकिन सोने से उसको आराम मिलना, और उसको कफ में मेटालिक टेस्ट आएगा, that is Calibacron.
Calibrium, spasm from fright, anger or emotional causes nervous plethoric person. From fright and anger, अगर spasmodic हो रहा है, cough हो रहा है, then you think calibrium. During parturition, teething, whooping, cough, bright disease, kidney inflammation के कारण भी अगर हो रहा है, तो calibrium. Kidney disease and calibrium nervous cough during pregnancy के during में अगर cough हो रहा है, then calibrium. Dry, hard, almost instant treating abortion. Cough, dry, pachymal solutions, viscous mucus or pus which must be swallowed. ये भी calibrium भी patient cough को swallow कर जाता है. Spasmodic with ganging or vomiting of ingestion. Hard, white or smoking masses fly from throat when coughing. इसमें भी fly from throat when coughing. बेडियागा एंड अदर इज चेरिडोलम. तो आपको फ्लाई फ्रॉम कफ के लिए कितने मेडिसिन हो गए? 3 मेडिसिन हो गए, बेडियागा, चेरिडोनियम एंड कैलिब्रोम. ठीक है. लाइकोपोडियम का कफ कैसा होता है? कफ डीप, होलो, इवन राइजिंग म्यूकस इन लार्ज क्वांटिटी ऑफ एफर्ट्स लिटिल रिलीफ. थोड़ा सा खांसी कफ निकलने के बाद में उसको थोड़ा सा आराम लगता है. Medullum. Cough, dry, incessant, severe, painful as mucous membrane was turned from larynx. Deep, hollow-like coughing in a barrel. Worse at night from sweats on lying down. Better by lying on stomach. Sputa albuminous, frothy, small, green, bitter balls. Escape is difficult to rise. Incipient consumption, severe pain in the middle lobes. इसका खांसी देखना, बाकी सब सिम्टम के साथ में एक ही सिम्टम याद रखना. लेइंग ऑन एब्डोमेन विल रिलीव द कॉफ. दैट इज मेडोलिनम. ठीक है. खांसी कैसे कमती है? अगर पेट के बल सोता है, खांसी होता है, डायरेक्टली गो फॉर मेडोलिनम. और मेडोलिनम को सीसोर पसंद है ना. मर्कुरियस. कफ, ड्राई, फैटिंग एंड क्रैकिंग इन 2 पैक्स. वर्स एट नाइट एंड ये हमेशा 2 बार खांसेगा. खौ खौ 2 स्ट्रोक अगर मार रहा है, देन ये मर्कुरियस. विथ अटर इनएबिलिटी टू लाई ऑन राइट साइड में ये नहीं सो सकता है. अफेक्ट लोअर लोब ऑफ द राइट लंग्स, स्टिचेस थ्रू द बैक. पीछे में स्टिचिंग पेन टाइप का मालूम पड़ेगा. जब भी खांसेगा पीठ में मालूम पड़ेगा सुई जैसा गड़ रहा है. मेलिफोलियम. कफ विथ राइजिंग इन ब्राइट रेड इन सप्रेस्ड मेंसेस और हेमोरॉइड्स विथ ऑपरेशन एंड पैल्पिटेशन आफ्टर ए फॉल फ्रॉम हाइट. विथ ब्लड डेली एट 4 PM में कफ में ब्लड जाएगा. 4 बजे शाम को. लाइकोपोडियम भी है. नाजा. इरिटेटिंग ड्राई सिंपैथिक कफ इन द एक्यूट स्टेज ऑफ रिमेटिक कैरेक्टराइटिस और क्रॉनिक ऑर्गेनिक लीजन. दैट इज स्पॉन्जियाई आल्सो. ड्राई सिम्प्टोमेटिक इरिटेटिंग कफ. नक्समोस. ये भी बहुत अच्छी होम्योपैथिक कफ की मेडिसिन है, इसको समझो. कफ कॉज बाय गेटिंग वार्म इन बेड. बेड में जैसे बेड में सोया हुआ कवर करके जैसे बेड गर्म हुआ से खांसी स्टार्ट होगा. बीइंग ओवर हीटेड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, बाथिंग, स्टैंडिंग इन वाटर, लिविंग इन कोल्ड डैम्प प्लेसेस, लूज आफ्टर ईटिंग, ड्राई आफ्टर ड्रिंकिंग. फॉस्फोरस कफ. कफ गोइंग फ्रॉम वार्म टू कोल्ड एयर. वार्म टू गर्म रूम से ठंडा हवा में जाने से, जैसे गर्मी के दिनों का जो खांसी हुआ, गर्म से एसी में आना और खांसी होना, दैट इज. और वो फर्स्ट हिपर सल्फर रिकॉर्डेड बेलोडोना पर चले जाते हैं, लेकिन फास्फोरस इज योर मेडिसिन. और वैसे ही उल्टा ठंडा से अगर गर्म में जा रहा है, दैट इज ब्राइनिया. ध्यान रखना है, बहुत याद करके रखना है इसको, वो जरूरी है. From laughing, talking, reading, drinking, eating, lying on the left side, Drosera and Stellium. फास्फोरस के पास जाने के लिए और एक बहुत सबसे अच्छा लक्षण है, उसको आइसक्रीम एंड कोल्ड ड्रिंक पसंद है, तो फास्फोरस के पास जा सकते हैं. सोरिनम. कफ आफ्टर सप्रेस्ड ईच और एक्जिमा. याद रखना, सोरा सप्रेस्ड हो गया, उसके बाद अगर खांसी हो रहा है, खुजली हुआ था सप्रेस्ड हो गया, उसके बाद एक्जिमा हो रहा है, एक्जिमा सप्रेस्ड हो गया. धन्यवाद.
क्रॉनिक ऑफ ईयर्स ऑफ ड्यूरेशन, सालों साल उसका खांसी आ रहा है। हमारे पास जो भी केस आएगा बहुत पुराना आता है, क्रॉनिक आता है, तो यू थिंक अबाउट सोलिनम आल्सो। वर्स इन मॉर्निंग और वेकिंग, इट्स इवनिंग, इट लाइंग डाउन, स्पूटा ग्रीन येलो और सॉल्टी म्यूकस, पस लाइक, कफ ए लॉन्ग टाइम बिफोर एक्सपेक्टेशन, कफ रिटर्न्स एवरी विंटर, में हर साल जैसे उसको ठंडा आएगा, सर्दी का सीजन आएगा, विंटर सीजन आएगा, उसको खांसी हो जाएगा। ऐसे पेशेंट बहुत आते हैं जो मेरे जैसे ठंडा आता है मेरे को खांसी हो जाता है। डायरेक्टली सोलिनम पर जाओ, हीपर सल्फ और दूसरे मेडिसिन पर मत जाओ अगर केस क्रॉनिक है तो, ठीक है। इसीलिए पहले उससे पूछना है कितना दिन से खांसी हो रहा है। अगर बोले सालों साल से, हर साल से आ रहा है, 10 साल से हो रहा है खांसी, 5 साल से हो रहा है, लेकिन हर विंटर सीजन आते ही मुझे तकलीफ हो जाता है, ऐसे पेशेंट बहुत मिलेंगे आपको जो कि सोलिनम दे सकते हो उसको। रेस्टेक्स, ए ड्राई टीजिंग कफ बिफोर एंड ड्यूरिंग चिल एंड इंटरमीडिएट फीवर, ठंडा आने के पहले, जाड़ा लगने के पहले खांसी होना, फीवर आने के पहले खांसी होना, और कफ का टेस्ट ब्लड जैसा रहेगा, ब्लडी टेस्ट, कफ विद टेस्ट ऑफ ब्लड, दैट इज रेस्टेक्स कफ। Rheumax, tickling in the throat pit causing dry and teasing cough, खुस होते रहेगा, tickling in the throat pit causing dry, एकदम dry, कुछ कफ अप निकलने लगेगा नहीं, that is your rheumax, ठीक है। rheumax में और भी है जानने का, dry incest fatigue cough was from changing air to or room, was from changing air or room, evening after laying down, touching or pressing the throat pit, laying on left side, laying on left side, phosphorus भी है, from slightest inhalation of cold air, थोड़ा सा लगते ही dry cough होना, cover head with bed cover और clothes और neck warmer, कवर जैसे हेड किया रहेगा, जैसे गर्म होगा उसको खांसी आएगा, लिटिल और नो एक्सपेक्टेशन, कोई भी कफ अप नहीं निकलेगा। कफ इज वर्स इन कोल्ड एयर और बाय एनीथिंग विच इंक्रीजेस वॉल्यूम ऑफ रैपिडली इंस्पायर्ड एयर, जोर से सांस लेते समय उसको ड्राई कफ होगा। सेम्बुकस नाइग्रा, कफ सफोकेटिव विद क्राइंग चिल्ड्रन, वर्स अबाउट मिडनाइट, hollow deep whooping with spasm of chest with regular inhalation but sighing exhalation, जमहाई आते रहेगा उसको, बहुत जो साइंग होगा इनहेलेशन के समय। कफ deep, dry and precedes the fever paroxysms, सैंगुनेरिया का खांसी कैसा होगा? Cough dry, waking him at night and not ceasing until they sits up, खांसी होते रहेगा जब तक वो बैठ ना जाए, एंड फ्लैटस, थोड़ा सा उसका गैस ना निकले तब तक वो खांसी होते रहेगा, दैट इज सेंगुनेरिया। सर्कमस्क्राइब्ड चिक्स, लाल चिक हो जाएगा, रात में पसीना आएगा और डायरिया होगा। Severe cough after whooping cough, cough returns every time patient takes cold, जितना बार ठंडा खाएगा वापस खांसी आ जाएगा, that is sanguinary। Spongia, cough worse by drinking cold water, cough worse by drinking cold water, लेते ही उसको खांसी हो जाएगा। दूसरी दवाई क्या है? पॉस्टिकम, ठंडा पानी पीते ही कफ हो जाएगा। कफ ड्राई, barking, croupy, rasping, ringing, wheezing, whistling, everything perfectly dry, no mucus रहना। Rheumax की तरह इससे कोई mucus नहीं आएगा, लेकिन dry और barking, croupy रहेगा। Spongia, cough dry, sibilant like a saw driven through the spine board, उसका चेस्ट एक ऐसे साउंड आएगा जिससे लकड़ी को आरी से काटते हैं, कर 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 ऐसे करके आवाज आएगा, दैट इज स्पॉन्जिया। वर्स्ट विथ स्वीट्स, मीठा खाने से उसको खांसी बढ़ जाना। कोल्ड ड्रिंक, स्मोकिंग, लाइंग विथ हेड लो, ड्राई कोल्ड विंड, वर्स्ट रीडिंग, सिंगिंग, टॉकिंग एंड स्वेलिंग।
अगर हेड लो में चले जाता है, अप करके रखता है तो ठीक है, अगर लो जाता है तो उसको खांसी आएगा। बेटर ऑन ईटिंग और ड्रिंकिंग वार्म थिंग्स। एवरी मेंटल एक्साइटमेंट एग्रावेट्स कॉफ एंड और इंक्रीजेस इट। वर्स आफ्टर स्लीप और स्लीप्स इनटू एग्रावेशन। सोते ही सोने जाने से इसको खांसी आना बहुत जोर से। स्पोंजिया क्रूप एंशियस वीजिंग वर्स ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। सांस लेते समय इसको बहुत जोर खांसी आएगा। इफ ड्यूरिंग एक्सपेक्शन सांस छोड़ते समय एकोनाइट वर्स बिफोर मिडनाइट, इट वर्स बिफोर मॉर्निंग हिपरसल्फर, दोनों याद रखना। मिडनाइट के पहले अगर खांसी होता है देन यू थिंक स्पोंजिया, मिडनाइट के बाद में होता है दैट इज सवेरे नहीं हिपरसल्फ। स्टेनम का कफ कैसा होगा? कफ डीप होलो सैटरिंग स्ट्रैंगलिंग कॉन्क्यूजिव इम्पैक्शंस ऑफ द थ्री कप। 3 बार खां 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 3 बार आ गया करेक्शन आ रहा है दैट इज स्टेनम। 2 बार आ रहा है दैट इज मर्कुरियस, ये याद रखना, ठीक है। ट्राई व्हाइल इन बेड इन इवनिंग एम्प्टी सेंसन ऑफ चेस्ट। सामने वाले को खांसी आ रहा है ना तो उसे खांस के देख लेना, चाहे देख लेना तुम्हारे पास बैठा हुआ है कितना बार खांसा था वो केस रिकॉर्डिंग में मेंशन करना। 2 पैरोक्सिजम, 3 पैरोक्सिजम, 4 पैरोक्सिजम या कंटिन्यूअस पैरोक्सिजम, ठीक है। उससे दवाई तक अगर 2 आ रहा है मर्कुरियस ग्रुप में चले जाओ, 3 आ रहा है तो स्टेनम में चले जाओ, इसलिए इजीली आप जा सकते हो, ठीक है। स्टेनम में एक्सपेक्टेशन प्रोफ्यूज लाइक द व्हाइट ऑफ द एग्स, अंडे की तरह सफेद सफेद निकलना। स्वीटिश एंड सॉल्टी, मीठा और नमकीन लगेगा। काली आयोडीन भी है, सेपिया भी है। सावर प्यूट्रिड मस्टी येलो ग्रीन पस। हेवी ग्रीन अगर सॉल्टी है दैट काली आयोड, और दिन में अगर होता है दैट इज स्टेनम। क्या हुआ? स्टेपिसगेरिया, कफ ओनली इन डे टाइम, कफ ओनली इन डे टाइम और ओनली आफ्टर डिनर। खाना खाने के बाद में, रात को डिनर के बाद में अगर हो रहा है तब खांसी देन यू थिंक स्टेप। वर्स सफर ईटिंग मीट आफ्टर वेक्सेशन ऑफ इंडाइजेशन एग्जैक्टेड विद क्लीनिंग द टीथ। अगर जितना बार टीथ को अगर क्लीन कर रहा है उस समय उसको खांसी बढ़ जाएगा। स्टेपिस का क्रूपी कफ इन विंटर अल्टरनेट विथ साइटिका इन समर। देखो विंटर में अल्टरनेट विथ साइटिका, साइटिका इन समर। समर में अगर साइटिका के साथ में अगर कभी साइटिका होता है कभी खांसी होता है, ऐसे अल्टरनेट होते रहता है। देन यू थिंक दिस स्टेपिस कफ एक्साइटेड बाय टोबैको स्मोक। टोबैको स्मोक से कफ हो जाता है, दैट इज स्पोंजिया इज विथ योर। अब आ जाते हैं हेमोप्टिसिस। हेमोप्टिसिस विथ ऑपरेशन ऑफ चेस्ट एंड डिस्निया, कोका, ये याद रखना। हेमोप्टिसिस विथ ऑपरेशन ऑफ चेस्ट एंड डिस्निया। अगर डिस्निया इन हाई प्लेसेस में होता है दैट इज आल्सो कोका, ओके। हेमोप्टिसिस आफ्टर इंजुरी इन इंसिपिएंट पैथिस। अगर इंजुरी के बाद में इन हेमोरेजिक पाइल्स वाले पेशेंट को फ्रॉम रैप्चर ऑफ ब्लड वेसल्स, अगर रप्चर ऑफ ब्लड वेसल्स हुआ है देन यू थिंक द मेलिफोलियम। हेमोप्टिसिस इंसिपिएंट पैथिस विद ब्लडी स्पुटा। टीबी पेशेंट को, चेस्ट टीबी पेशेंट को अगर ब्लड स्पुटम निकल रहा है इन एडवांस स्टेज विद कॉपियस प्रोलेंट एक्सपोर्टेशन एंड ट्रबलसम कफ, दैट इज ट्रिलियम। ठीक है, आज इतना ही कर देते हैं। थैंक यू।